आज हम आ चुके हैं बेंगाबाद मुर्चा ब्लॉग में। आप लोगों को स्वागत है। आज जो हम बात करने वाले हैं TVS स्पोर्ट में बात करेंगे, जो कि माइलेज 70 से 75 देने वाली बाइक, सबसे ज़्यादा माइलेज देने वाली बाइक और स्पोर्ट बाइक है। और देखिए काफ़ी लुकिंग में बाइक है, पूरी ब्लैक है। देखिए देखने में तो काफ़ी लुकी है। और ये शोरूम जो है मातारा गोरिया बेंगाबाद है। हम स्क्रीन पर नंबर डाल देंगे, आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और बात कर सकते हैं। मात्र 10,000 लाइए और बाइक को अपना घर ले जाइए। बहुत काफ़ी यहाँ पर जो है सुविधा दिया गया है। देखिए यहाँ पर TVS का कितनी अच्छी लोगो है। देखिए यहाँ मीटर दिया गया है। और देखिए पूरी तरह से गाड़ी E20 वाला बाइक है। और इंजन की बात करें तो 100 cc के इंजन, इसका बात करें तो देखिए यहाँ पर बात करें तो देखिए ये यहाँ पर पूरी काफ़ी लुकिंग में है। और इसकी बात करें तो मात्र 75,000 दाम है। मात्र इसका 75,000 दाम है। ये काफ़ी लुकिंग में बाइक है। ये काफ़ी लुक है बाइक का।